जब आदमी घर पहुंचा तो उसने सड़क पर एक अजीब सीढ़ी देखी। जिज्ञासा में वह सीढ़ियों से कूद पड़ा, लेकिन सीढ़ियां इतनी ऊंची थीं कि संतुलन रखना बहुत कठिन था। सौभाग्य से अपने अद्भुत संतुलन के साथ वह खुद को स्थिर करने में सफल रहा। चूंकि अगले कदम थोड़े संकीर्ण थे, वह धीरे धीरे और सावधानी से नीचे उतर सका। पीछे आने वाले कुत्ते ने अपने मालिक को सीढ़ियों से नीचे जाते देखा और तुरंत उसकी तरफ दौड़ पड़ा। वह किनारे पर थोड़ी देर रुका, फिर दांत दबाकर धीरे धीरे नीचे चला गया। हालांकि वह जितना बहादुर बनने की कोशिश कर रहा था, उतना निर्भीक नहीं था। उसने हर कदम गहराई से जांची ताकि कहीं गलत जगह पैर रखकर फिसल न जाए। अपने दूर जाते मालिक को देखकर वह थोड़ा असमंजस में था, लेकिन जल्दबाजी में पीछा करना जारी रखा।